Good morning, student of class 3. How are you? I hope you all are fit and healthy. So, welcome back to your EVS class, student. Today date is 3rd February 2022 and I am teaching you chapter number 18, Our Festivals. Okay, now see, let's do little recapitulation what we have done in the previous video. So student, in the previous video we are discussing that our country is known as a land of festivals, and reason is that people belonging to different religions are living in our country. Okay, and after that, when we discuss about these festivals, then I explain you that the festivals are divided into different categories. One is the national festivals, another category of the festival is the harvest festival, then the festival related to the religions, and the festival related to the birth of the god also, and we say put them in other festival categories. Okay, so, and in the previous video we have already discussed what are our national festival, that is Republic Day, which is celebrated on 26th January every year. Then we discuss Independence Day. We celebrate Independence Day on 15th August every year, because this day we get freedom from the British rule. And the next national festival is the Gandhi Jayanti, and 2nd October is the birthday of Mahatma Gandhi. So Gandhi Jayanti is also a national festival. So all the national festival we have discussed. Now in the today video we will start with the harvest festivals. Okay, so now let's start with the harvest festival. So when we are talking about our country India is a very big country, and harvest festival, you can say it marks the change of the seasons also. Okay, so when the same temperature, when the same weather remain for few months, then we say that it forms the season. जब एक तरह का weather कुछ month के लिए stable रह जाता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Season. As we study in our earlier chapter that there are 5 seasons. Okay, winter है, summer है, rainy season है, autumn season है. So we have studied 5 seasons already in the previous chapter, that is weather and season. Okay, now see, as India is known as a agriculture country, many parts of India को mostly agriculture country बोलते हैं बेटा. यहाँ पे जो cultivation है वो बहुत ज़्यादा होता है. Maximum जो occupation है यहाँ के लोगों का है वो क्या है? Agriculture से related है. Cultivation हमारे India में बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है? So as we know that after the once the constitution is adopted, and if when we are talking about the present time, then India is divided into 28 states and 8 union territories. Okay, तो अब अलग-अलग states में लोग क्या लगाते हैं? Crops लगाते हैं. So now what is the reason of celebrating is this festival? Harvest is the time when crops become ready to cut. Okay, so अब इंडिया इतनी बड़ी कंट्री है, डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट क्रॉप्स लगती हैं, तो हार्वेस्ट वो टाइम होता है. तो हार्वेस्ट फेस्टिवल मींस द फेस्टिवल विच इज सेलिब्रेटेड एट द टाइम व्हेन द क्रॉप्स आर कट इन द फील्ड. हार्वेस्ट फेस्टिवल मतलब ये होता है, ये फेस्टिवल फार्मर्स तब सेलिब्रेट करते हैं जब उनकी क्रॉप्स रेडी हो जाती हैं, और जब क्रॉप पक जाती है तो फिर हम उसे काट लेते हैं, ठीक है? तो it is celebrated in all parts of the country. ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि harvest is celebrated only in selective state. It is celebrated in all parts of the country by different names. Okay,
इट इज सेलिब्रेटेड इन ऑल पार्ट्स ऑफ द कंट्री बाय डिफरेंट नेम। देखो हर जगह हार्वेस्ट फेस्टिवल मनाया जाता है इंडिया के स्टेट्स में, लेकिन यही चेंज कहाँ जाती है, हर जगह हार्वेस्ट फेस्टिवल के नेम क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। तो इन द बुक द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ ओनली फ्यू सेलेक्टेड स्टेट इज गिवन, दैट वी विल डिस्कस। ओके, तो अब बुक में तो सिर्फ 5-6 ही स्टेट के हार्वेस्ट फेस्टिवल के बारे में डिस्कस किया है, तो वही हम लोग यहाँ पे मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। जैसे फर्स्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल इज द फेस्टिवल नोन एज बैसाखी, ओके। अब देखो ये फेस्टिवल जो है ये किस कहाँ मनाया जाता है, स्पेशली पंजाब में, ठीक है। बैसाखी इज द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ पंजाब, ठीक है। बैसाखी इज द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ द पंजाब, एंड इन विच मंथ इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ, इट इज सेलिब्रेटेड, इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ, इन द मंथ ऑफ अप्रैल, इज इट क्लियर। सो इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल, वीट क्रॉप्स आर हार्वेस्टेड एट दिस टाइम। सो इस समय जिस क्रॉप्स की कटिंग्स होती है फील्ड में, दैट क्रॉप इज नोन एज वीट, that crop is known as wheat, okay। And how the people celebrate this festival by singing and dancing, especially देखो पंजाब में गिद्दा और भांगड़ा ये बहुत ही फेमस है, ठीक है। जो वहाँ की वुमन्स हैं वो लोग गिद्दा करती हैं, और जो वहाँ के मेल्स हैं वो भांगड़ा करते हैं, ठीक है। तो इस समय फेयर्स भी लगते हैं, मेले भी लगते हैं, लोग they enjoy the festival by singing the song and by dancing. So that is the reason these are the harvest festivals, are the festival which are celebrated in different parts of the country at the time when the crops are ready to cut in the field. So the farmer become very happy, they thanks God, ठीक है, वो भगवान को thanks करते हैं कि इतनी अच्छी crop हुई। तो As we know that our country is an agriculture country, यहाँ हमारी country में सबसे ज़्यादा जो लोग कर क्या करते हैं, cultivation करते हैं। तो different parts of the country में हम इसी harvest festival को different name से celebrate करते हैं, ठीक है। तो ये छोटा सा recapitulation कर देते हैं, harvest वैसाखी ये कहाँ का harvest festival है, this is the harvest festival of Punjab and it is celebrated in the month of April. Now the question arises, which crop is cut at this time? So the name of the crop is wheat. कौन सी crop cut होती है इस समय? तो crop का नाम क्या है बेटा? Wheat है. And how they celebrate? Fairs लगते हैं, मेले लगते हैं, लोग नाचते हैं, dance करते हैं. और यहाँ का famous folk जो dance है इस area का पंजाब का, that is गिद्दा and भांगड़ा. गिद्दा is done by the women and भांगड़ा is done by the male. ठीक है, अब नेक्स्ट फेस्टिवल है बीहू। अब नेक्स्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है बीहू, ओके। सो इट इज सेलिब्रेटेड इन असम, ये कहाँ का हार्वेस्ट फेस्टिवल है? असम का, ठीक है। सो एंड इट इज आल्सो सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल, व्हेन इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल, ओके। नाउ माघ बिहू इज ऑल्सो सेलिब्रेटेड बट इन द मंथ ऑफ जनवरी। देखो यहाँ हार्वेस्ट से रिलेटेड और भी फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं, जैसे इसमें आपने लिखा माघ बिहू, तो माघ बिहू जो होता है बेटा ये जनवरी के मंथ होता है, ठीक है। और व्हाट डू द, हाउ द पीपल सेलिब्रेट दिस फेस्टिवल, पीपल वेयर ट्रेडिशनल क्लोथ एंड डांस टू स्पेशल बिहू सॉन्ग्स, ठीक है। देखो हर स्टेट के अपने अलग, हर स्टेट के अलग अलग ट्रेडिशनल क्लोथ्स होते हैं, तो वो अपनी स्टेट के जो ट्रेडिशनल क्लोथ्स हैं एट द टाइम ऑफ फेस्टिवल उन्हें वेयर करते हैं, एंड दे डू स्पेशल डांस ऑन द बिहू सॉन्ग्स, बिहू सॉन्ग्स पे वो लोग डांस करके
सिंगिंग करके, डांस करके इस तरह अपने फेस्टिवल को क्या करते हैं, इंजॉय करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट फेस्टिवल है, दैट इज द बिहू, इज द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ असम। इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल, और एक माघ बिहू भी होती है। दिस इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ जनवरी। सो पीपल वेयर ट्रेडिशनल ड्रेसेस इस फेस्टिवल के समय, वो अपनी ट्रेडिशनल अपने ट्रेडिशनल ड्रेसेस को वेयर करते हैं, ठीक है, ट्रेडिशनल ड्रेसेस को वेयर करते हैं, और दे डांस ऑन बिहू सॉन्ग्स। नेक्स्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है बेटा पोंगल। पोंगल इज द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ तमिलनाडु, ठीक है। पोंगल कहाँ का हार्वेस्ट फेस्टिवल है? पोंगल इज सेलिब्रेटेड इन तमिलनाडु इन जनवरी। ये कब सेलिब्रेट करते हैं? जनवरी मंथ में, ठीक है। पोंगल इज सेलिब्रेटेड इन, पोंगल फेस्टिवल इज सेलिब्रेटेड सेलिब्रेटेड इन तमिलनाडु। पोंगल इज सेलिब्रेटेड इन तमिलनाडु, और इन विच मंथ वी सेलिब्रेट पोंगल, दैट इज इन द मंथ ऑफ जनवरी, एंड इट इज सेलिब्रेटेड फॉर 4 days, ओके। और ये किस क्रॉप के हार्वेस्ट होने पे मनाया जाता है? दैट इज द राइस, ठीक है। इस समय कौन सी, विच क्रॉप इज रेडी फॉर द कट, दैट इज द राइस, ओके। ऑन दिस ओकेजन पीपल मेक स्पेशल स्वीट्स ऑफ राइस एंड मिल्क। स्वीट्स आर मेड ऑफ ए राइस एंड मिल्क। And on this special occasion, this important day, what are the people of Tamil Nadu do? They worship the sun god and rain god. Okay, so in this festival, in this harvest festival, the people of Tamil Nadu, they worship sun and rain god. Okay, sun ke जो भगवान है और रेन गॉड, ठीक है, उनकी पूजा की जाती है, ठीक है। सन सूर्यदेव, रेन के हैं कौन है? इंद्रदेव, ठीक है। तो सन और रेन के गॉड को वर्शिप किया जाता है, ठीक है। सो पोंगल इज सेलिब्रेटेड इन तमिलनाडु, इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ जनवरी, और विच क्रॉप इज हार्वेस्टेड एट दिस टाइम, दैट इज द क्रॉप ऑफ राइस, और स्पेशल स्वीट मेड एट द टाइम ऑफ द फेस्टिवल इज made with the rice and milk, and which god is worshipped at the time of this festival, that is Pongal. So name of the god is sun and rain, okay. This all about the Pongal. Now next is the Onam. So Onam festival, it is celebrated in Kerala. People visit from different parts of the country and even from the abroad. At this time, many tourists from India or from abroad come to Kerala to enjoy this festival, because this festival ki main jo attraction hai yahan ki boat race bhi hai, okay. To ise watch karne ke liye tourists are coming from different parts of the country also, and from abroad also, means from other countries also, okay. To Onam or the festival of flower is the harvest festival of Kerala. Onam is the harvest festival of Kerala. Okay. So it is observed in the honor of King Mahavali. King Mahavali. King Mahavali.
देखो देयर इज अ स्मॉल स्टोरी बिहाइंड दिस फेस्टिवल. एक वहाँ के असुर महाराज राजा थे जिनका नाम था महाबली. ठीक है, तो वो अपने जो उनके अंडर में जो लोग रहते थे, ठीक है, देयर वॉज ए असुर किंग एंड हिज नेम वॉज महाबली. सो वो बहुत ही दानवीर राजा था. वो अपनी प्रजा जो थी उसका बहुत ख्याल रखते थे. ठीक है, सो एट द टाइम ऑफ हिज रूल द पीपल आर वेरी हैप्पी विद हिम. ठीक है, उनके जो उनके राज्य में जो लोग रहते थे महाराजा किंग महाबली के समय, दे आर वेरी हैप्पी विद दिस किंग. ओके, तो वंस अपॉन ए टाइम व्हाट्स हैपेंड, वामन रूप में भगवान आते हैं इनके पास, किंग महाबली के पास, और वो उनसे बोलते हैं कि उनको उनको जमीन चाहिए. वो किंग से बोलते हैं, ठीक है, वो बोलते हैं कि हमको ना जमीन चाहिए. तो ब्राह्मण अवतार में आए थे, ब्राह्मण अवतार में भगवान आए थे उन देखने कि किंग कितना अच्छा है. तो राजा ने बोला ठीक है, ही आस्क आपको कितना चाहिए जमीन, आप ले लो. तो उन्होंने बोला मुझे सिर्फ 3 स्टेप्स चाहिए. 3 स्टेप्स समझते हो ना, जैसे तुम लोग 1 स्टेप चलते हो, 2 स्टेप और 3 स्टेप. तो उन्होंने बोला बस 3 स्टेप्स. तो द किंग महावली से इट्स ओके. तो अब वो रियल में तो वो भगवान थे, 2 स्टेप में ही पूरे किंग का जितना राज्य था उन्होंने 2 ही स्टेप में कवर कर लिया. अब 3rd स्टेप रखने की तो उनके पास जगह ही नहीं बची. तो जब किंग महावली ने देखा, अब वो समझ गए किंग महावली की ये तो कोई आम आदमी तो है नहीं, क्योंकि आम इंसान के इतने बड़े बड़े स्टेप तो ही नहीं सकते. तो 3rd स्टेप भगवान कहाँ रखते हैं, तो किंग महावली ने अपना सर आगे कर दिया. तो द गॉड बिकम वेरी हैप्पी विद हिम. तो गॉड ने उन्हें पाताल लोक में भेज दिया, वहाँ का किंग बना दिया खुश होके उनसे. तो ऐसा मतलब स्टोरी है, ऐसा केरला के लोगों का मानना है कि जब भी फसलें खेतों में पकती हैं और उनका हार्वेस्ट का टाइम होता है, उन्हें काटने का टाइम होता है, तो उनके किंग महाबली हर हमेशा यहाँ उनके पास आते हैं. ठीक है, तो उनका ऐसा मानना है कि उनके किंग जो महाबली हैं वो इस समय व्हेन द क्रॉप्स आर कट, तो इस समय उनके किंग आते हैं अपने राज्य में लोगों को देखने, फसलों को देखने. तो इसीलिए यहाँ पे लोग इससे हार्वेस्ट फेस्टिवल को ओनम के नाम से इस फेस्टिवल को क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं. ठीक है, अब ये किस मंथ में सेलिब्रेट होता है बेटा, इट इज सेलिब्रेटेड इन द मंथ ऑफ अगस्त एंड सेप्टेम्बर. August and September. What is the most attraction for the tourist in this festival? That is the snake boat. Snake boat की races होती हैं यहाँ पे इस समय, इस festival के समय. Specially इसको देखने बहुत से tourist आते हैं from India and from other country also. Women's and another important thing is that आप लोग को तो मैंने ऑलरेडी क्लास 3 में भी बताया था कि साउथ में आप चले जाओगे तो सबके घर के बाहर आपको क्या देखने को मिलेगी, रंगोलीज. देखो अदर स्टेट भी है, ऐसा नहीं है रंगोलीज अदर स्टेट्स में नहीं, लेकिन हम लोग ओकेजनली कभी कोई फेस्टिवल होता है, पूजा पाठ होता है, कोई रिलीजियस एक्टिविटी होती है, तब हम लोग रंगोलीज डेकोरेट करते हैं. लेकिन स्पेशली अगर आप साउथ में घूमने जाते हो बेटा, तो साउथ में आपको हर घर के बाहर ब्यूटीफुल रंगोलीज देखने को मिल जाएंगी. ठीक है, सो इन दिस एट दिस फेस्टिवल वुमन मेक्स ब्यूटीफुल रंगोलीज एट द टाइम ऑफ दिस फेस्टिवल. सो दिस इज ऑल अबाउट द ओनम फेस्टिवल. ओनम इज द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ केरला एंड there is also a story behind why the people of Kerala celebrate this festival. There is a story behind this, that is the story of King Mahabali, which I have already discussed with you.
and in the month of August and September we celebrate this festival. And what is the most attraction for the tourist at this festival? That is the snake boat. Okay, thank you, student.